आराम से अपनी गजल में बयान कर सकते हैं। किसी और की दर्द को बयान करना मुश्किल होता है, तो ये छोटा सा कोशिश है किसी और की दर्द को अपनी जुबान पे लाने की। अब मेरी तारीख में आप सबसे क्या कहूँ, बस इतना जान ले दुनिया मैं हिंदुस्तान की बहू हूँ। चौंक गए क्या, कहानी तो सुन लो पूरी, बड़ी जालिम है दुनिया। पूरी कहानी सुनने से पहले ही अपनी सोच की थोक थाम देता है। मैं रोशनी थी वो दिया की, मैं साक्षी हूँ वो कुर्बान की। मैं रोशनी थी वो दिया की, मैं साक्षी हूँ वो कुर्बान की। हाँ मैं बहू हूँ इस भारत की, क्योंकि मैं पत्नी थी वो जवान की। वो लड़ते हैं रातों को नींद उड़ा के, इसलिए पूरी देश सुकून से सो रही है। वो लड़ते हैं रातों को नींद उड़ा के, इसलिए पूरी देश सुकून से सो रही है। लेकिन हमें तो सुकून तब मिलता है जब लोग कहते हैं देखो कर्नल सर की बीवी जा रही है। प्यार हुआ था जब उनसे तो सहेलियां कहा करते थे किससे मोहब्बत कर ली यार, जिसकी जीने और मरने की कोई वजह नहीं होता है। किससे मोहब्बत कर ली यार, जिसकी जीने और मरने की कोई वजह नहीं होता है। हमने हंस के जवाब दिया, दिल उसे दिया है जो कदम वहां रखता है जहां से कोई रास्ता नहीं होता है। उस दिन घूंघट उठा के हमसे वो कहे थे, उस दिन घूंघट उठा के हमसे वो कहे थे, हम हमारी दिल की आवाज को जुबान में नहीं लाया करते, हम हमारी जज्बात की जिक्र सरेआम नहीं किया करते, हम हमारे दिल की आवाज़ को जुबान पे नहीं लाया करते, हम हमारी जज्बात की जिक्र सरेआम नहीं किया करते। मजबूत रहना धर्म है हमारी, कहीं तुम ये तो नहीं समझ लो के हम तुमसे मोहब्बत नहीं किया करते। जरूरत थी सीमा पर उनकी वीरता की, चले गए वो अपनी आशिकी की जज्बात को कफन देके। जाते जाते बोल गए आऊंगा तो जरूर तिरंगा उड़ा के या फिर तिरंगा ओढ़ के। ना जाने कितने करवा चौथ बनाए हैं, ना जाने कितने करवा चौथ बनाए हैं अकेले उस चांद के साथ, ना जाने कितने रात गुजारे हैं अपने इस तन्हाई के साथ। मैं सहरों शाम मुंतजर करती रही उनकी एक फोन कॉल की, मैं सहरों शाम मुंतजर रही उनकी एक फोन कॉल की। चिट्ठियों की जमाना होता तो पढ़ लेता, बेकार के व्हाट्सएप के जमाने में सिर्फ पढ़ना होता था वो गुड मॉर्निंग और गुड नाइट की मैसेज को। झूझते थे वहां वो सीमा पर दुश्मन की रणहुंकार के साथ, झूझते थे वहां वो सीमा पर दुश्मन की रणहुंकार के साथ, झूझते थे हम यहाँ हमारे उदासी दिल के इंतजार के साथ। दिन ढलता रहता था, रात निकलता रहता था, हफ्तों और महीनों की करवटें बदलता रहता था। ना लफ्ज थे ना अल्फाज थे, बस खड़े रहे थे उनके जाने की राह में और आज तक भी खड़े रहे उनके आने की चाह में। आए वो अखबार की आगे की पन्नों में बड़े बड़े शब्दों में सवार होके, अंत में वो सो गए भारत माँ की पिछोरी ओढ़ के। मेरी मांग की सिंदूर लोगों ने पूछ ली जब उनके कब्रे में तिरंगा उड़ा जा रहा था, मैंने खुद ही अपनी अरमानों को जला दी जब उन्हें धरती में दफना दिया जा रहा था। फूल बिछाए हुए उनके कब्र के पास हजार जवान सलाम ठोक रहे थे, पूरी हिंदुस्तान उनकी ताकत की दाद दे रहा था। मेरी खामोशी को देख के पूरी फौजे हिंद चौंक रहा था, मेरी आंचल पकड़ के मेरी नन्हा सा मुन्ना बड़ी बेसब्री से रो रहा था। मैं खामोश थी, मेरी चेहरे में कोई उदासी नहीं थी, मैं उसे चुप कराने तक कोशिश तक नहीं की थी। बेशक दुनिया सोचती होगी मेरी अंदर ममता नहीं थी भले, लेकिन मैं कल की सरहद के लिए एक नई फौजी बना रही थी। भले ही उनके वो कुर्बान की आंसू मेरी जिंदगी आज गिला है, फिर भी फक्र है मैं विधवा हूँ उस बिर की जो वतन के खातिर जला है। सो गए वो सुकून के नींद ताजिंदगी दुश्मन से लड़के, भूल गए मेरी बेहिसाब इंतजार को उस जीत की जश्न मना के। पर मैं इस विखरी दिल को कैसे समझा दूं, उनके बूढ़ी माँ रोज पूछते हैं बहू बेटा कब घर आएगा, उनके नाजवाब सवाल की क्या जवाब दूं। ना वो खुद टूटे थे ना हमें टूटना सिखाए हैं, कमबख्त उनकी यादें कभी भी दिल बिगाड़ के चला जाता है। जब दीवार में लटकी उनकी वो गुरूर वाला तस्वीर मेरी निगाह चुरा के चला जाता है। प्रीत की उमंग जिनकी फर्ज को कैद नहीं कर पाए, मैं उनकी स्त्री हूँ। प्रीत की उमंग जिनके फर्ज को कैद नहीं कर पाया, मैं उनकी स्त्री हूँ। जिनके होली होती है दुश्मन की खून से, मैं उनसे सिंदूर ली हूँ। वो आखिर मुलाकात अभी भी याद है, आखिरी बार के लिए मुझे गले लगाए थे, मुन्ना को ढेर सारा प्यार देके गए थे। कैसे यूं ही कभी कभी कुछ बातें होता था, धड़क रहा है सरहद पर अभी भी दिल, बस इस बात का एहसास हो रहा था। अब ये आखिर पंक्ति है, गौर फरमाइएगा। कह के गए थे वो झूठ से मत कहना मेरी मुन्ना को कि पापा आसमान की तारे बन गए,
कह के गए थे वो, झूठ से मत कहना मेरी मुन्ना को कि पापा आसमान की तारा बन गए, सीने ठोक के कहना दुश्मन के साथ होली खेलते खेलते पापा खुदा की प्यारे बन गए। सनम पर जान गवाने वाले मर्द तो हजार है इस कायनात पे, सनम पर जान गवाने वाले मर्द तो हजार है इस कायनात पे, अपनी वतन के इश्क में खून बहा के वो शहीद हिंद बन गए। उन्होंने गुरूर से कहा था मेरे अंदर इस देश की खून नहीं, मैं खुद इस देश की लहू हूँ। उन्होंने गुरूर से कहा था, आखिर बनती है लास्ट लाइन में, उन्होंने गुरूर से कहा था मेरे अंदर इस देश की खून नहीं, मैं खुद इस देश की लहू हूँ। आज देखो हम फक्र से कहते हैं मैं तुम्हारी पत्नी नहीं है शहीद हिंद, मैं हिंदुस्तान की बहू हूँ।